आइए सलोदिया किचन में आज लहसुन का अचार बनाते हैं। मैंने गैस के ऊपर पतीला रखा है और इसमें पानी को बॉईल होने के लिए रख दिया है। ये पानी बॉईल हो रहा है और देखो इसको लहसुन को मैंने पानी से अच्छा सा साफ़ कर लिया और इसके डंठल हटा दिए हैं और इसके कैप को मैंने रख लिया है। इसलिए रखा है कि इसको बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद में इसकी कैप को हटाएंगे, नहीं तो पहले हटाएंगे तो इसमें पानी चला जाएगा। लहसुन के अचार ये अप्रैल से लेके जून तक डाला जाता है। ये साल में एक ही बार आता है और सालों साल ये अचार चल जाता है। साल भर इसका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और इसको बना के अपन स्टोर कर सकते हैं। अभी पानी गर्म होगा तब इसमें ये लहसुन अपन डाल देंगे। अब इसी के अंदर 1 चम्मच नमक अपन ऐड कर देते हैं जिससे लहसुन के अंदर चला जाएगा और 1 चम्मच इसमें हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं। जब लहसुन इसमें डालेंगे तो बॉईल होंगे तो इस पर भी कलर अच्छा सा आ जाएगा, इसलिए इसको तैयार करते हैं। देखिए बॉईल हो चुके हैं और देखिए इनका कलर भी है ना चेंज हो चुका है। ये पानी में देखो किस तरह से उबाल आ रहा है। अब बिल्कुल परफेक्ट ये लहसुन तैयार हो चुके हैं। अब इनको गैस बंद करके और ठंडा करने के लिए उतारते हैं। उबाल के और मैंने इसकी कैप हटा दी है और अब इसको ठंडा करके बिल्कुल इसको सही करके मैं ले आई हूँ। अब इसमें है ना मैंने गैस के ऊपर रिफाइंड पैन रखा है और इसमें ये मेथी और सौंफ में रोस्ट करने के लिए इसमें रख दिया है। 100 ग्राम तो मेथी थी और 100 ग्राम ही सौंफ थी। अब इसको मैं थोड़ी देर गैस पे इसको चलाती हूँ, इस तरह ये रोस्ट हो जाएगी तो इसकी सारी नमी जो है वो सारी निकल जाएगी, जिससे अचार क्या अच्छा रहेगा। नमी रहेगी तो अचार में स्मेल आने लगेगी, इसलिए इसको रोस्ट किया जाता है। ये रोस्ट मैं निकाल लेती हूँ। इसमें निकाल लिया। ये जब ठंडा हो जाएगा तो मिक्सी के जार में डाल के और इसको दरदरा सा पीस लेंगे। इसमें मैंने पतीला रख दिया, इसमें ऑयल डाल दिया है। अब इसको गर्म होने के लिए इस पर रखेंगे। ये इस पर रख दिया और ये सरसों का ही ऑयल है, क्योंकि सरसों के तेल में ही है ना अच्छा अचार बनता है। तो इसको अच्छा सा गर्म कर लेंगे जिससे अचार में स्मेल नहीं आएगी और उसके बाद में फिर सब मसाले ऐड करेंगे। मेथी और सौंफ है ठंडी हो चुकी है। मिक्सी के जार में डाल के इसको अपन थोड़ा सा दरदरा सा इसको पीस लेंगे। दरदरा हो चुका है और इसको मैंने मिक्सी के जार से निकाल लिया है ना। जो अब ठंडा हो गया है, ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना, इसको ठीक ठाक करना है। ये पीली सरसों है जो 50 ग्राम है, जो मैंने इसके अंदर ये डाल दी। 50 ग्राम ही कलौंजी है, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। और ये जो मैंने सौंफ का और मेथी का जो पाउडर बनाया वो भी इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें आधी चम्मच हींग डाल दिया और ये मैंने केरी ली थी, 250 ग्राम इसके पीस बना के और धो के इसको रख लिया है और वो भी इसके अंदर ऐड करेंगे। 50 ग्राम हल्दी है, वो भी इसमें कर दिया है। 100 ग्राम नमक डाल दिया और 150 ग्राम मिर्ची है रेड वाली, वो भी इसमें मिक्स कर दी। अब है जो ये केरी का जो पीस है वो भी मैंने इसमें डाल दिया। अब ये केर है इसमें डाल दिए गैस में और इसको चम्मच से अपन मिला लेंगे। इस तरह से इसको ऊपर नीचे कर लेंगे। अभी फ़िलहाल तो मैंने 1 kg ऑयल डाला है और उसके बाद में ज़रूरत होगी तो एक्स्ट्रा फिर बाद में अपन इसको गरम करके डाल देंगे। अब 2 दिन इसको अंदर इसमें रखेंगे पतीले में, फिर इसको ठंडा होने के बाद में जार में डालेंगे। देखिए कितना अच्छा अचार बना है। आप इसको साल भर तक स्टोर कर सकते हैं और इसको पूड़ी व अचार के साथ में खा सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन भी लगा सकते हैं। कभी घर में दाल बनाई और सब्ज़ी नहीं हो तो ये अचार निकाल के अपन खा सकते हैं। देखिए कितना मस्त अचार तैयार हो गया है। अभी इसके ढक्कन नहीं लगाएंगे, थोड़ी देर के लिए इसको खुला ही रख देंगे।